आपने कभी छींक रोकने की कोशिश की और फिर कोई अजीब सा दबाव महसूस किया हो? बहुत कम लोग जानते हैं कि छींक को जबरदस्ती रोकना खतरनाक साबित हो सकता है। अगर आप नाक और मुंह बंद करके आने वाली छींक को रोकने की कोशिश करें तो अंदरूनी हवा का प्रेशर अचानक बढ़ जाता है और फिर यही दबाव बाज़ सूरतों में कान के पर्दे को नुकसान पहुंचा सकता है और इंतहाई नायाब लेकिन संगीन हालात में गर्दन या सर की बारीक खून की नालियों पर भी असर डाल सकता है। और एक दिलचस्प बात यह कि छींक के दौरान हवा की रफ्तार 160 किलोमीटर फी घंटा तक पहुंच सकती है, इसलिए जिस्म इसे बाहर निकालने के लिए बनाते हैं। डॉक्टर्स के मुताबिक बेहतर यही है कि छींक को कभी ना रोका जाए बल्कि इसे कुदरती तरीके से निकलने दिया जाए ताकि जिस्म महफूज रहे।